सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हम जा रहे हैं एक बहुत ही खूबसूरत सी जगह पे, जो कि है काकोसंग वाटरफॉल। आप लोगों ने तो नाम सुना ही होगा। और उसके लिए जाना पड़ता है बोकाखात टाउन से लेफ्ट में, जो 80 रूट है उससे जाना पड़ता है। और काकोसंग वाटरफॉल के बारे में बताऊं तो बहुत खूबसूरत है और काफ़ी सारे लोग भी आते हैं उसमें घूमने के लिए। तो और ज़्यादा देरी ना करते हुए अभी चलते हैं आगे और दिखाते हैं आप लोगों को वो सुंदर से वाटरफॉल को। आज संडे है तो थोड़ा ट्रैफिक भी है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। हमें जाना है तो हम जाएंगे ना। गाइस, आप लोग देख ही सकते हो दोनों तरफ ही है टी गार्डन। तो काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं अभी। और आगे तो ये पहाड़, काफ़ी अच्छा लोकेशन है। आप लोग आ सकते हैं यहाँ पे। और काकोसंग की बात किया जाए तो काकोसंग तो बहुत ही अच्छे है। अभी यहाँ से लेना है लेफ्ट। लेफ्ट मतलब इस पक्की सड़क से ही जाना है टुवर्ड्स काकोसंग। अभी हमारे एक भाई बहुत पीछे रह गया, आ रहा है अभी। ये है पहले वाला वाटर क्रॉसिंग।
तो अभी यहाँ से गुजरना पड़ेगा आगे। ये है बेम्बो ब्रिज, छोटा सा, अगर टूट गया तो नीचे। सो फाइनली काकोसांग आ गया, पहुंच गए अभी। तो अभी सोच रहा हूँ कि पानी के अंदर जाऊँ। हाँ, अरे अरे तुम्हें बुलाने आया है तुम्हारा भैया। ये ऋषभ भाई, ये अरे घूंघट हटाओ। अभी ऐसा हाल हुआ कि मैंने तो हाफ पैंट लेके आया नहीं, तो अभी ऐसे जीन्स पहन के नीचे जाने वाला हूँ। गया, मैं तो गया। और ये अपनी मौज मचाने आ गए हैं, उसके दोस्त भी हैं इनके सारे। फिर हमारा भैया, अब ये देखिए अंकित भाई को तकलीफ दिखाने वाले हैं। और हाँ, तो हम ये देख सकते हैं अच्छा क्यों है वाइड देखने के। कोई भैया भी आए हैं, क्या बोलना चाहेंगे भैया आप इसमें? हमारे सैके भाई, ये भाई की बॉडी की बात क्या बोलेंगे हम। काफ़ी अच्छा लग रहा है अभी यहाँ से, और ऊपर से धूम धमाती और पानी आ रहे, थोड़ा ठंड भी लग रहे है, और बहुत दिन के बाद आया। हाँ, ऊपर भी जाएंगे। हाँ जाएंगे। मैं सोच रहा था कि फिलहाल थोड़े ऊपर चलते हैं। हाँ, और मैं हूँ रिश्ते के साथ आसाम से, और इनमें एक दोस्त तो काफ़ी बड़ा यूट्यूबर भी नहीं हो, मेरे यूट्यूब ले रहा है, मेरे को ले रहा है वो। बस इसमें
डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग जाके उसको फॉलो कर लेना। बहुत अच्छी फ़ोटो खींचते हैं और मुझे भी फॉलो कर लेना इंस्टाग्राम पे। मैं जो अपडेट है वो सब अपडेट इंस्टाग्राम पे दे दूँ देता हूँ। और अभी तक अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और कमेंट भी कर दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और जो साइड में जो है ना बेल आइकन राइट साइड में, उसका दबा देना। आने के घर जाने से पहले आप घंटी बजाते हो, हमारे रूम में घंटी बजाना है। हाँ, क्या बोला भाई? ऊपर जा रहे हैं, जाने के लिए जो रास्ते है देखो तो एक बहुत काफ़ी ख़तरनाक है। अगर स्लिप हो गया तो यहाँ से ख़त्म। अभी वहाँ तक जाना है, बहुत दूर बाकी है अभी जाने के लिए। और अभी यहाँ से जाने का ओए ऊपर भोलू का ऊपर भोलू का बाह है। काफी डरावना है। ऊपर जाने को भी अभी डर लग रहा है थोड़ा, बहुत ही ऊंचाई में आ गए हैं। तो फाइनली दूसरे वाटरफॉल पे आ गया। इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।